हेलो दोस्त, ये हैं नन्हे मेहमान मेरे चीकू एंड बंटी। दोनों बहुत क्यूट से हैं। इनकी मम्मी के डेथ हो गया है, जिसकी वजह से मुझे इन्हें अपने संरक्षण में लेना पड़ा है और इनका केयर करना है। ये दोनों इतने प्यारे हैं कि आप भी देख के सोचोगे आओ ऐसे कैसे। चीकू बंटी इनका मैंने नाम रखा है। अभी तो बहुत छोटे हैं, जैसे जैसे बड़े होते जाएंगे बस फिर इनको इनको अपनी ज़िंदगी में छोड़ दूँगा एंजॉय करने के लिए। बस अभी बेसहारा है इसलिए इनको पालना पड़ रहा है। देखो तो आप देखो कितना प्यारा है। हेलो चिकू, चिकू, अरे देख तो लो। बंटी, बंटी।